हेलो एवरीवन, आप सबका मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज का टॉपिक हमारा डी। डी का साउंड आज हम रिकॉग्नाइज करेंगे, यानी कि बहुत अच्छे से पढ़ेंगे। आज डी का साउंड क्या पढ़ा जाता है? ड। डी का साउंड ड। मेरे साथ बोलेंगे डी ड। जैसे हमने ए बी ब सी क पढ़ा है, वैसे ही सेम डी ड। D का sound D. Next say drum. What is this? Drum. D the drum. D the drum. Very good. Next dog. D the dog. D the dog. Very good. Again दूसरा रिपीट करेंगे। D4 में नहीं, sorry, D4 में नहीं, D the doll. D4 doll नहीं होगा, it's D the doll. Very good. Next D the duck. Duck. D the duck. Very good. दोबारा रिपीट करेंगे। D the drum. D the dog. D the